हाँ जी, बोलिए, क्या प्रॉब्लम था आपको यहाँ आने से पहले? यहाँ डॉक्टर साहब के पास आने से पहले एक तो खांसी की एलर्जी हो गई थी बहुत ज्यादा, जी। और सांस में भी प्रॉब्लम हो रहा था, दमे जैसी शिकायत हो रही थी जी। और डस्ट एलर्जी वगैरह बिल्कुल भी ये मना था, नहीं बन रही थी। जी। लेकिन यहाँ आने के बाद पहले ही डोज से अल्हम्दुलिल्लाह उस पर इम्प्रूवमेंट आया, फायदा हुआ जी। और ऐसा महसूस हुआ कि अब इसके जरिए असबाब बनने के जरिए इंशाल्लाह फायदा होगा। तो वहाँ से कंटिन्यू करते, जैसा जैसा इस्तेमाल करते गए ये गोलियाँ, तो वैसे ही फायदा होते गया। अब अल्हम्दुलिल्लाह वो शिकायत पूरी दूर हो गई ना। अब तो खट्टा मीठा सब चल जा रहा, नहीं तो बीच में ना खट्टा खा सक रहे थे ना मीठा खा सक रहे थे जी। खांसी उतनी बढ़ जा रही थी, अब मीठा भी खा रहे अल्हम्दुलिल्लाह, खट्टा भी खा रहे और सर्दी भी झेल ले रहे। अब बिल्कुल अब पहले जैसी तबीयत थी, बिल्कुल अब वैसी तबीयत महसूस हो रही है जी। 100% यानी फायदा हो गया। जी। तो तमाम नाजरीन देखने वालों से भी गुजारिश है कि अपना जो इलाज है वो मेडिकल लाइन से हट के थोड़ा सा यहाँ होम्योपैथिक पे अगर कराए तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे ज्यादा फायदा भी मिल रहा, बगैर साइड इफेक्ट के है जी। तो और कम खर्च में भी हो रहा। तो इसलिए क्या है, ये अपनाना चाहिए, ये आजमाना चाहिए। जी। कितने साल से था आपको ये तकरीबन 6-7 महीने से हुआ था। 6-7 महीने से? 6-7 महीने से हो गया जी। लेकिन जब यहाँ आए तो पहले ही आपके गोली, पहले ही डोज में आराम लगा? पहले डोज से आराम हो गया। ओके। नहीं तो रोजाना एक गोली खाने की नौबत थी, एलोपैथी की लेने की नौबत थी आप? जी जी। वो गोली रोजाना एक गोली हो रही थी जी। अब वो जैसे वो गोली बंद हो गई जी। आपने जैसा बोले आप वो गोलियां मत खाओ, ये खाओ जी। तो बस वो गोली अभी तक छूट गई, एक गोली नहीं खाई अभी जी। यानी होम्योपैथी स्टार्ट करे जब से अभी तक आप एलोपैथी की एक गोली भी नहीं लिया? नहीं लिया। चलो, ओके। आपको जो प्रॉब्लम था, छींके, सर्दी, खांसी और दमा, ये भी प्रॉब्लम थे आप? जी जी। ओके, 6 महीने से प्रॉब्लम था? जी अल्हम्दुलिल्लाह। ओके। सर्दी में नहीं जा सकते थे आप, खट्टा नहीं खा सकते थे, मीठा नहीं खा सकते थे, अभी सब कुछ बन रहा, आप सब कुछ खा रहे हैं अभी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, सब कुछ खा रहे, 100% खा रहे हैं जी। ओवरऑल होम्योपैथी से आप टोटली क्यूर हो गया? जी क्यूर हो गया। ओके। और इस पे पूरा मुतमईन भी है और दूसरों से ये इल्तिजा भी है, गुजारिश है कि आप भी आजमाएं, यहाँ विजिट करिए, बहुत इंशाल्लाह फायदा होगा। ओके, थैंक यू।